T20 क्रिकेट को अगर भारतीय टीम अपने आप को एडॉप्ट किया है तो उसके पीछे सबसे बड़ा हाथ आईपीएल का है। और सिर्फ क्रिकेट में ही नहीं, पैसा में भी भारतीय टीम आगे हो गई है। बीसीसीआई मालामाल हो गई है आईपीएल करा करके। भाई आईपीएल से ही इतना पैसा भारतीय टीम कमा लेती है ना कि बाहरी किसी चीज पर ध्यान देने की जरूरत ही नहीं है। सोने की चिड़िया देने वाली एक लीग है आईपीएल, इंडियन प्रीमियर लीग, भारतीय टीम के लिए और भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के लिए। जसप्रीत बुमराह आईपीएल का देन है भाई साहब, हार्दिक पांड्या आईपीएल का देन है, अभिषेक शर्मा आईपीएल का देन है, शिवम दुबे जो अभी भारत के संकट मोचक बने हुए हैं वो चेन्नई सुपर किंग्स के तरफ से खेलते हुए आईपीएल का देन है। कौन प्लेयर नहीं है जो भाई साहब आईपीएल में अच्छा परफॉर्मेंस ना किया हो और सीधे इंडियन टीम में आ गया हो।